नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष तंवर। आज हम आए हैं हरियाणा के आसी में। नमस्ते बहन जी। नमस्ते। क्या नाम बहन जी आपका? मेरा उर्मिला है। उर्मिला जी। उर्मिला जी कौन सी कॉलोनी है ये? रामपुरा मोहल्ला है। रामपुरा मोहल्ला। हाँ जी। तो उर्मिला जी किन को दिक्कत थी? मेरी गुड़िया को दिक्कत थी। ये गुड़िया आपकी? हाँ जी। जी जी। हाँ। क्या नाम बेटा आपका? मुस्कान। मुस्कान। तो गुड़िया को क्या दिक्कत थी जी? इनको ना जन्म से साई साई की आवाज आती थी और ऊपर नीचे नहीं चढ़ सकती थी मतलब पैरों में। अच्छा, हाँ, मतलब कि बहुत ज्यादा था। सांस में आवाज आती हाँ थी जी, हाँ जी। और ऊपर नीचे चढ़ने में भी दिक्कत होती थी, दिक्कत थी। सांस वगैरह फूलता था। हाँ जी। अच्छा अच्छा। कितने बचपन से दिक्कत थी, कब बचपन से? से ही थी जिसको। तो गुड़िया ने फिर ये दवाई वगैरह भी पहले हाँ दिलाई जी, होगी कहीं से? ये पहले भी बहुत सारी दवाई दी, फिर हमें कहीं से पता, मेरे भैया से पता लगा इसके आई प्लस के बारे आई में। प्लस के बारे में। हाँ जी। तो आई प्लस की फिर गुड़िया को कितनी बोतल पिलाई आपने? इसने 2-2.5 बोतल पी है जी। 2.5 बोतल पी है। हाँ जी। और तो काफी आराम है जी। 2.5 बोतल में इनको अभी साए साए कुछ नहीं करता? नहीं, आवाज नहीं आती, ऊपर नीचे के चक्कर भी काट लेती है। अच्छा अच्छा। हाँ जी। तो आपको भी कोई दिक्कत थी? मेरे को सर्वाइकल की थी, इसकी बची हुई बोतल मैंने पी ली, मेरे को भी आराम है। आपने कितनी बोतल पी? मैंने तो आधी बोतल में से पी होगी। आधी बोतल? और हाँ आधी जी। बोतल में आपको आराम हो मेरे को गया? आराम है जी, आधी बोतल। सर्वाइकल मतलब लगभग कितनी थी? बहुत ज्यादा थी, कई कई दिन कंघी भी नहीं कर सकती थी। अच्छा, मैं सुना था कि आपका हाथ भी ऊपर उठना हाँ, नहीं था। ये उठने बंद हो गए थे, आटा भी नहीं कर तो सकती। अभी आप उठा सकते हो? हाँ जी, पूरा दिखाना। उठा सकती अब हूँ। तो पूरा। हाँ जी। तो आधी बोतल में इतना आराम हो गया आपको? आधी तो बोतल में आराम हो गया जी। चलो बहुत बढ़िया जी, जबरदस्त रिजल्ट है। हाँ। किसने बताया था आई प्लस के बारे में? ये मेरे भैया जी हैं, ये इन्होंने जयपाल जी बताया। हैं। हाँ जी। नमस्कार जी। नमस्कार जी। तो आपने बताया था इनको? हाँ जी, मैंने बताया था। आप कहाँ से हैं? लोहारिया को से जी। लोहारी से। हाँ जी। अच्छा, तो ये आपकी क्या सिस्टर लग रही है? हाँ, सिस्टर है जी मेरी। अच्छा अच्छा। तो अभी मतलब कि कैसा लग रहा है आपको? बहुत बढ़िया लग रहा है जी। बहुत बढ़िया लग रहा है। और मैं तो आई प्लस बनाने वाले का धन्यवाद करता हूँ सर, जिसने ये प्रोडक्ट बनाया है। जी जी जी। ठीक है। कहने का मतलब कि बहुत बढ़िया रिजल्ट है। बढ़िया रिजल्ट है सर। हाँ जी। पीने में कैसी बेटा ये? अच्छी है, टेस्टी है। बहुत ज़्यादा टेस्टी है पीने में भी। जी। तो ये ज़बरदस्त रिजल्ट है जी यहाँ पर आसी के अंदर। थैंक यू। थैंक यू।